एक गरीब बिल्ली अपने मासूम बेटे के साथ गांव की गलियों में चल रही थी। लोग उन्हें देखकर हंसते थे, ताने मारते थे। मां बेटे का दिल टूट जाता था। मां ने ठान लिया, अब और नहीं। वह दिन रात मेहनत करने लगी, पसीना बहाया और बेटे के लिए नए कपड़े खरीदे। बेटे ने मां की थकान देखी, आंखों में आंसू आ गए। उसने भी काम करना शुरू किया, पैसे कमाए और मां के लिए सुंदर कपड़े लाया। मां की आंखों में चमक आ गई। कुछ ही दिनों में उनकी हालत सुधर गई। अब जब लोग उन्हें देखते तो चौंक जाते। ये वही है। ये कहानी हमें सिखाती है, मेहनत, प्यार और एकजुटता से कोई भी मुश्किल पार की जा सकती है।